दोस्तों जंगल में जहाँ जानवर एक दूसरे के जानी दुश्मन होते हैं, वहीं कई जानवर ऐसे भी हैं जो कि दूसरी प्रजाति के जानवरों से दोस्ती रखते हैं, जैसे कि मगरमच्छ। दोस्तों ये बात हम सब जानते हैं कि मगरमच्छ एक ऐसा जीव है जिसके पास जंगल का कोई भी जानवर जाने की हिम्मत तक नहीं करता। लेकिन क्या आपको पता है कि इजिप्शियन प्लोवर नाम का ये छोटा सा पक्षी बड़े ही आराम से मगरमच्छ के मुंह में बैठकर उसके दांतों के बीच में फंसे मांस को खाता है। इन दोनों की इस दोस्ती से जहाँ एक तरफ मगरमच्छ के दांतों की सफाई हो जाती है, वहीं प्लोवर पक्षी को खाना भी मिल जाता है। इसी तरह जंगल में कई तरह के जानवर हैं जो कि दूसरे जानवरों से दोस्ती रखते हैं, लेकिन जंगल में सांप एकमात्र ऐसा जीव है जिसके कोई दोस्त नहीं है और हर जानवर सांप से सिर्फ नफरत ही करता है। वैसे तो सांप का सबसे बड़ा दुश्मन नेवले को माना जाता है, लेकिन आसमान में उड़ने वाले बाज से लेकर हनी बैजर तक सब सांप के दुश्मन हैं। ये सांप को देखते ही उसे खा जाते हैं। इस लिस्ट में इंसानों का नाम भी शामिल है जो सांप को देखते ही उसे मार डालते हैं। फैक्ट नंबर 2, दोस्तों तोता इतना स्मार्ट होता है कि ये इंग्लिश लैंग्वेज के पूरे 26 लेटर को पहचान सकता है और समझ भी सकता है। वैसे आपका नाम किस लेटर से शुरू होता है कमेंट करके जरूर बताना।